एक छोटे जंगल में चिंटू नाम का नन्हा बंदर अपनी मम्मी के साथ रहता था। चिंटू बहुत शरारती था और हर समय पेड़ों पर कूदता फांदता रहता। एक दिन खेलते खेलते वह जंगल में दूर चला गया और रास्ता भूल गया। डर के मारे उसकी आंखों में आंसू आ गए। तभी उसकी मम्मी उसकी आवाज सुनकर वहां पहुंची। उसने चिंटू को गले लगाया और प्यार से समझाया कि बिना बताए कहीं नहीं जाना चाहिए। चिंटू ने माफी मांगी और वादा किया कि वह हमेशा मम्मी की बात मानेगा। उस दिन से वह समझदार और सावधान बन गया।